गुड मॉर्निंग दोस्तों। मैं डॉक्टर योगेश आज आपके सामने एक अच्छी इन्फॉर्मेशन लेकर के आया हूँ कि जैसे कि सर दोस्तों हम लोग सभी लोग देख रहे हैं कि जैसे कि जो कोविड-19 का जो ये चल रहा है, इसमें जो है सबसे ज़्यादा जो है लोग को ये परेशानी प्रॉब्लम्स आ रही है, या लोग मुझे इससे या ये कह के मुझसे ये कॉन्टेक्ट करके मुझे ये बता रहे हैं कि जैसे सर हम लोग अगर यानी कि जैसे ये हमारा जो थ्रोट है वहाँ पे म्यूकस ज़्यादा काफ़ी हो रहा है, या फिर हमें खुजली टाइप की महसूस हो रही है कि हमें ऐसा लगता है कि जैसे कि हम मुंह में जैसे कि हाथ डाल करके वहाँ पे खुजाल है ऐसा। तो ऐसा कुछ है ना कि उनको ईचिंग महसूस हो रही है। तो ईचिंग महसूस हो रही है दोस्तों, इसका रीज़न ये भी है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के बढ़ने से हमारे थ्रोट में ये सब चीज़ें ये प्रॉब्लम्स हम लोगों को फेस करनी पड़ती हैं। तो दोस्तों मैं बस यही कहना चाहूँगा कि अगर ये सब प्रॉब्लम्स को अगर हम फेस कर रहे हैं तो इससे हमको बचने के या निजात पाने के लिए यानी कि कुछ सॉल्यूशंस है इसके। और अगर हम इसमें कुछ आयुर्वेद के कुछ ऐसे जो प्रयोग अगर हम करें, जो आयुर्वेद में कुछ इसका है डिस्क्रिप्शन में यानी कि इसका हम लोगों ने पढ़े हैं इसके बारे में आयुर्वेद में। तो आयुर्वेद में जैसे कहा गया है कि दोस्तों अगर हम गार्गल्स करें, गार्गल्स यानी कि एक प्रकार से अगर हम लोग गरारे लें, तो गरारे लेकर के हम लोग अपने जो म्यूकस का जो लेवल बढ़ रहा है, कफ का जो लेवल बढ़ रहा है बॉडी में, या फिर हमारे गले में जो एक प्रकार से ईचिंग जो महसूस कर रहे हैं, उसको हम किसी हद तक करके एक प्रकार से कम कर सकते हैं। और इवन अगर हम उसका जो डेली बेसिस में अगर हम उनको यूज़ करें तो हम इस प्रॉब्लम से निजात भी पा सकते हैं। नहीं तो दोस्तों आजकल कई लोग जो हैं कई प्रकार के कफ सिरप्स को यूज़ करने के बावजूद भी उनको रिलीफ नहीं मिल रहा है ना। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अगर हमारे जो आयुर्वेद में कुछ ऐसे नुस्खे हैं या फिर आयुर्वेद में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे काफ़ी ज़्यादा हमको सपोर्ट कर सकती है इस प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आयुर्वेद में भी इसका एक जो प्रयोग है मैं आपको बताना चाहूँगा, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, ताकि आप लोग भी इस प्रॉब्लम से थोड़ा सा क्या हो सके, हील कर सके और आप जल्द से जल्द निजात पा सके सर दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि अगर हमको जैसे पानी को किसी भी कंटेनर को लेकर के उसमें थोड़ा 1 से 1 गिलास पानी लें, और पानी लेने के बाद में फिर उसमें जो है 4-5 काली मिर्च, जो काली मिर्च होती है हमारी, और काली मिर्च जैसे हम मसालों में भी यूज़ होता है, हमारे घरों में नॉर्मली इसका यूज़ किया जाता है। अगर ना हो तो आप लोग मार्केट से किसी पंसारी की दुकान से या फिर किसी किराना स्टोर में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। और इसके साथ साथ में आप लोग जो है काली मिर्च के साथ में 2 से 3 ड्रॉप्स जो है आप उसमें सरसों की जो ऑयल होता है, सरसों तेल जो होता है आपका, उसको डाल सकते हैं। और उसके साथ साथ में आप थोड़ा जो है स्वाद अनुसार यानी कि हाफ स्पून जो है आपका नमक यूज़ कर सकते हैं। और इस पानी को थोड़ा सा गर्म करके, इतना भी ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा गुनगुना करके, जिससे आपका थोड़ा सा जलाना भी नहीं है ऐसा पूरे तरीके से, सिर्फ आपको ऐसे गर्म करना है नॉर्मली, यानी कि जिसमें आप इजीली थोड़ा वार्म हो वो, और इजीली आप लोग उससे गार्गल कर सकें। ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इसकी गार्गल्स करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, और आपका जो म्यूकस है और एक प्रकार से जो आपको ईचिंग हो रही है या फिर आप जो फेस कर रहे हैं ईचिंग वगैरह, ये आपकी जो है ये जो प्रॉब्लम है ये आपकी सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आई होगी, और इसमें जो जानकारी है वो आपके लिए हेल्पफुल होगी, आपको कई हद तक के इस कोविड-19 के इस विकट समय में सर दोस्तों। तो दोस्तों मैं बस यही आशा करता हूँ कि आप लोग इन प्रयोगों को डेली बेसिस में करें और जल्दी से हेल्थी हों और इस पेंडेमिक सिचुएशन से आप लोग लड़ सकें। थैंक यू दोस्तों वाचिंग माय दिस वीडियो, एंड आल्सो लाइक इफ़ अगर आपको ये पसंद आता है और आप लोग इसको अगर करते हैं, और करने के बाद में आपको निश्चित ही रूप से आपको फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। थैंक यू वाचिंग दिस वीडियो।